सो हे गाइस, स्वागत है आपका फिर से मेरे एक नए ब्लॉग में। अभी गाइस मैं हूँ यामाहा सर्विस सेंटर के पास और बगल में देख सकते हैं यामाहा सर्विस सेंटर है जो कि सिगरा पे है। और बैक कैमरा से आपको दिखाते हैं, देख सकते हैं गाइस ये है यामाहा सर्विस सेंटर। यहाँ पे आपको बाइक भी मिल जाएगी यामाहा की। और बाकी हम लोग बाइक सर्विस कराने आए थे। अब बाइक जा रही है सर्विस सेंटर के लिए अंदर, देख सकते हैं। अब आपको दिखाएंगे कि सर्विस कैसे होता है अंदर। चलिए भैया, रुक गई। सो गाइस, बाइक सर्विस स्टार्ट हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। और जो भैया हैं बहुत ही स्पीड में काम कर रहे हैं। पूरा सर्विसिंग कितने घंटे में हो जाएगा भैया? 1 घंटे। आप देखो बाइक कैसी लग रही है। उसको क्या बोलते हैं भैया जो है? अच्छा, ये गाइस देख सकते हैं फ्यूल इंजेक्टर क्लीन हो रहा है, इससे क्लीनर है। बाइक कितनी ऊपर हो गई एकदम। इसमें क्या है? मोबिल है क्या? मोबिल ऑयल फिल्टर निकला है। ऑयल फिल्टर ये ऑयल फिल्टर है ना, इसमें से मोबिल एकदम खराब हो चुकी है गाड़ी का। हाँ, 4000 किलोमीटर सर्विसिंग हो रहा है गाड़ी का। मजाक बात है, 3 बार आया ना, 3 बजे शाम को हम चल गई, लेकिन बड़ी जगह सवेरे टूट के आई होने। ये मोबिल गिर रहा है, क्योंकि ये मोबिल ख़राब हो चुका है। तो गाइस ये मोबिल है जो कि बाइक में डलाएगा। नया मोबिल लिए हैं। ये कितने का है कौशल? 530 का मोबिल है। 1 रुपया कम सर्विस सेंटर वाले नहीं देते हैं, 1 रुपया भी कम नहीं करता। क्या कर रहे हैं भैया? इसका रेंज मिला रहे हैं क्या? सेट हो रहा है। अच्छा, चैन सेट हो रहा है। फाइनली पीछे का जो टायर है वो भैया कस दिए हैं और बहुत ही फास्ट काम कर रहे हैं एकदम। 5 मिनट में पूरा। अगर सिगरा पे यामाहा सर्विस सेंटर में आइए तो भैया से ही सर्विस करवाइए ना भैया। बहुत ही फास्ट काम करते हैं। ये क्या है? न्यू फिल्टर है, मोबिल को जो फिल्टर करता है। अच्छा, जो मोबिल को फिल्टर करता है ना। तो गाइस ये सारी बाइकें हैं जो कि सर्विस होने के लिए खड़ी हैं। उधर सर्विस हो रहा है और ये अपनी बाइक है, कौशल की बाइक है। कौशल कितने देर में होगा ना? बहुत फास्ट कर रहे हैं ना। मोबिल डलाएगा ना भैया? किस कंपनी का मोबिल है? यामाहा कंपनी का। अच्छा, यामाहा कंपनी का है, मालूम। तो गाइस अब भैया अगला टायर खोलेंगे और देखिए कितना स्पीड में खोल रहे हैं एकदम।
अब अगला टायर कसाएगा, इसको कसेंगे ना भैया, कसेंगे ना। ये है देखिए प्रेशर, पानी साफ करने वाला, मारते हैं देखिए गर्दा साफ करने वाला, गर्दा साफ करने वाला। और ये गाइस भैया टंकी लगा रहे हैं। तो फाइनली गाइस बाइक सर्विस हो चुकी है। अब ये भैया नीचे उतारेंगे। गाड़ी चेक करने जा रहे हैं। हाँ तो फाइनली गाइस बाइक सर्विस हो चुकी है और भैया हैं हमारे साथ। क्या नाम भैया? अखिलेश नाम है हमारा। अखिलेश शर्मा ना। और बहुत ही बढ़िया प्यारे भैया हैं। और जहां बाइक को 2 घंटा में सर्विस करना चाहिए वो 1 घंटा में सर्विस करके दे दिए हैं। बहुत ही बढ़िया भैया है। ठीक है भैया, ठीक है।